जी हाँ दोस्तों, अभी फिलहाल मुझे यूट्यूब चैनल पर 3-4 प्रॉब्लम ऐसे देखने को मिल रहे हैं जिसके कारण से दोस्तों यहाँ पर जो बहुत सारे यूट्यूबर जो परेशान हैं। चलिए यहाँ पर आपको जो एक-एक करके यहाँ पर जो प्रॉब्लम बताते हैं और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपको जो इसका जो सॉल्यूशन भी बताऊंगा। तो सबसे पहला प्रॉब्लम दोस्तों अभी फिलहाल मुझे यूट्यूब पे ये देखने को मिल रहा है कि जो लोग भी दोस्तों यूट्यूब पे फिलहाल मुझे लाइव कर रहे हैं तो उनके दोस्तों लाइव में उनके साउंड वगैरह जो है बिल्कुल ही नहीं आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, जब भी वो जो है लाइव वगैरह स्टार्ट कर रहे हैं तो उनके दोस्तों लाइव में जो है बिल्कुल ही साउंड ही नहीं आ रहा है। और वही नहीं दोस्तों, जो फिर से जो है लाइव को कट करने के बाद फिर से लाइव आने के बाद जो फिर से जो है लाइव में जो साउंड वगैरह जो नहीं आ रहे हैं। तो खैर इसका मैं आपको जो सोल्यूशन बताऊंगा कि इसको आप जो किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो दूसरा प्रॉब्लम ये देखने को मिल रहा है, कभी फिलहाल में दोस्तों जो बहुत लोग जो अपने चैनल पर जो वीडियो को जो अपलोड कर रहे हैं तो अपलोड करने के बाद दोस्तों वहां पर जो 2-2 3-3 घंटे तक जो वीडियो जो है वो जो है प्रोसेसिंग में ही रह जा रहा है, यानी कि वो वीडियो जो पब्लिश हो ही नहीं रहा है। केवल और केवल वहां पर जो 2-2 घंटे तक जो प्रोसेसिंग में वो वीडियो जो दिखा रहा है। जैसे कि फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने इस वीडियो को जो है तकरीबन 3 घंटे पहले जो अपलोड किया था और मेरे दोस्तों यहाँ पर जो नेट वगैरह का जो प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं। मैं यहाँ पर जो बिल्कुल ही 5G नेटवर्क के साथ यहाँ पर जो वीडियो जो अपलोड करता हूँ, लेकिन फिर भी दोस्तों ये जो वीडियो जो है मेरा जो 3 घंटे से यहाँ पर जो प्रोसेसिंग ही जो लिख रहा है। तो ये भी प्रॉब्लम अभी फिलहाल जो यूट्यूब पर जो देखने को मिल रहा है। तो इसका भी आपको जो सोल्यूशन बताऊंगा कि इसके लिए आपको जो क्या करना है। तो चलिए आप दोस्तों यहाँ पर जो तीसरे प्रॉब्लम के बारे में जो बात करते हैं, जो कि दोस्तों यूट्यूब शॉपिंग एफिलिएट के ये प्रॉब्लम है। यानी दोस्तों जितने लोग के चैनल पर जो यूट्यूब शॉपिंग एफिलिएट फीचर्स जो मिल चुका है उनका दोस्तों जो है 28 तारीख के बाद से जो यूट्यूब के जितने भी जो शॉपिंग एफिलिएट का जो अर्निंग है वो दोस्तों शो ही नहीं हो रहा है। यानी कि तकरीबन जो 7 दिन से जो है यूट्यूब शॉपिंग एफिलिएट का जो अर्निंग है वो दोस्तों बिल्कुल ही नहीं शो हो रहा है। जो कि आप दोस्तों यहाँ पर जो स्क्रीनशॉट में भी आप जो देख सकते हैं, मेरा जो 28 तारीख के बाद से अभी फिलहाल में जो जितने भी अर्निंग हुए थे यूट्यूब शॉपिंग एफिलिएट का वो दोस्तों शो नहीं हो रहा है। चलिए इसके बारे में भी आपको बताऊंगा कि आपको ये क्या करना है। उसके बाद दोस्तों ये चौथा प्रॉब्लम ये यूट्यूब अभी फिलहाल मुझे देखने को मिल रहा है कि बहुत लोग के दोस्तों जो लाइव में, यानी जो लोग जो यूट्यूब पे जो लाइव करते हैं तो उनका दोस्तों लाइव का जो वाचिंग है अचानक से दोस्तों जो बहुत ज्यादा जो है इंक्रीज हो जा रहा है और किसी किसी का दोस्तों जो अचानक से जो बहुत ज्यादा जो लाइक्स वगैरह जो इंक्रीज हो जा रहे हैं। तो खैर ये अभी फिलहाल जो प्रॉब्लम जो यूट्यूब पे क्यों देखने को मिल रहा है, इसमें मैंने जो है ऑलरेडी एक जो वीडियो बना रखा है, चाहे तो आप दोस्तों यहाँ पर जो आई बटन पे जो क्लिक करके उस वीडियो को जो देख सकते हैं। तो चलिए आप दोस्तों जो बात करते हैं जो जितने भी अभी फिलहाल में जो प्रॉब्लम वगैरह जो देखने को मिल रहा है इसका जो सोल्यूशन क्या है। तो सबसे पहला दोस्तों जो आपको प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है वो दोस्तों यूट्यूब पे जो है लाइव करने के दौरान यहाँ पर जो साउंड वगैरह जो म्यूट हो जा रहे हैं। तो उसका दोस्तों जो सॉल्व करने का जो आसान तरीका है, आप दोस्तों अपने जो लाइव को जो उसी समय जो कट कीजिए, फिर से आप दोस्तों जो है लाइव को जो ऑन करने से पहले अपने जो मोबाइल फोन को जो एक बार स्विच ऑफ करके जो ऑन कर लीजिए। उसके बाद से आप जो दूसरा बार जो लाइव कीजिएगा तो आपके दोस्तों जो लाइव में जो साउंड वगैरह जो आ जाएंगे। इसके लिए आपको जो अलग से जो कुछ भी चीज जो नहीं करना है, क्योंकि अभी फिलहाल जो ये जो यूट्यूब की तरफ से कुछ ग्लिच वगैरह चल रहे हैं इसको दोस्तों बहुत ही जल्द जो यूट्यूब जो सॉल्व भी कर लेगा। इसके लिए आपको जो ज्यादा दिन तक जो वेट करने की जरूरत नहीं है, कुछ ही दिन के बाद ये चीज जो सही हो जाएगा। और दूसरा प्रॉब्लम दोस्तों ये देखने को मिल रहा है कि यूट्यूब पे दोस्तों वीडियो अपलोड करने के दौरान वहां पर जो है 2-2 3-3 घंटे तक जो वीडियो जो प्रोसेसिंग में ही चला जा रहा है, यानी कि जो वीडियो जो अपलोड हो ही नहीं रहा है, पब्लिश हो ही नहीं रहा है। तो ये भी दोस्तों यूट्यूब की तरफ से एक जो ग्लिच है। ये भी दोस्तों जो कुछ दिन के बाद जो ये भी प्रॉब्लम जो सॉल्व हो जाएगा, ये चीज आपको जो ऑटोमेटिक सॉल्व हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर आप जो उस वीडियो को जो फिर से जो अपलोड करना चाहते हैं तो एक बार जो उस वीडियो को जो डिलीट कीजिए और फिर से आप जो उस वीडियो को जो अपलोड करेंगे तो दूसरा बार में आपको जो वो वीडियो जो अपलोड हो जाएगा, वहां पर आपको जो कोई सा भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन कभी कभी दोस्तों जो अगर आपका जो वो वीडियो जो 2-2 घंटे 3-3 घंटे तक जो प्रोसेसिंग में चला जा रहा है तो उस वीडियो को आप जो डिलीट कीजिए और फिर से आप उसको अपलोड कीजिए तो आपका जो वीडियो जो अपलोड हो जाएगा। और तीसरा प्रॉब्लम ये देखने को मिल रहा है कि यूट्यूब शॉपिंग एफिलिएट का जितने भी जो अर्निंग है वो तो सब जो 28 तारीख के बाद से अभी तक जो शो नहीं हो रहा है। तो इसके लिए मैं आपको दोस्तों बता दूं कि यूट्यूब शॉपिंग एफिलिएट का जो अर्निंग होते हैं वो दोस्तों जो वैसे तो जो 2 दिन के बाद ही आपको जो अपडेट होते हैं, लेकिन यहाँ पर जो 7 दिन तक जो अभी फिलहाल हो चुका है। तो मैं आपको बता दूं कि दोस्तों यहाँ पर आपको जो चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। आपको जो तकरीबन जो 1-2 दिन के बाद ये चीज आपको जो सॉल्व हो जाएगा, यानी कि जो आपका यूट्यूब शॉपिंग एफिलिएट का जो अर्निंग है वो दोस्तों आपको एक ही बार में जो आपके YT स्टूडियो में जो शो करने लगेगा। उसके लिए आपको जो अलग से कुछ चीज जो करने की जरूरत नहीं है। और ये चीज प्रॉब्लम दोस्तों ये बहुत बार जो देखने को मिला है, बहुत बार जो 3-3 दिन लग गए हैं, 4-4 दिन लग गए हैं, लेकिन इस बार जो थोड़ा जो ज्यादा समय लग गया, 7 दिन तक अभी फिलहाल जो हो चुका है, लेकिन अभी तक जो अपडेट नहीं हुआ है। तो वो चीज आपको जो अपडेट हो जाएंगे, लेकिन कुछ दिन आपको जो और भी जो वेट कर सकते हैं। और ऐसा नहीं कि दोस्तों वो पैसा आपको जो कट गए नहीं जुड़ेंगे, वो दोस्तों आपको जो एक ही बार में जो इकट्ठा होकर सारा कुछ जो जुड़ जाएगा। उसके लिए आपको जो अलग से कुछ करने की जो जरूरत नहीं है। तो फिलहाल दोस्तों इतना कुछ अभी प्रॉब्लम जो यूट्यूब पे जो देखने को मिल रहा है। तो अभी फिलहाल दोस्तों आपके चैनल पर जो कौन सा प्रॉब्लम आ रहा है आप जो कमेंट बॉक्स में जो जरूर बताइएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।